ने देखा होगा कि मुंबई का पूरा माहौल इंडिया में हो गया है पूरे देश में इंडिया की सिर्फ तीन बैठकें हो हो गई हो रही है लेकिन ममता दीदी ने आज कहा है जो ममता दीदी का भी आगमन हो रहा है कि रसोई गैस 200 रुपया सस्ता हो गया यह इंडिया की सिर्फ दो बैठकों का कमाल है लालू यादव जी कल निकले पटना से मुंबई के लिए तो लालू जी को पूछा गया पत्रकारों लालू जी मुंबई में क्यों जा रहे तो लालू जी ने कहा मोदी जी के नरडी पर बैठने जा रहा हूं व्यक्तिगत लड़ाई नहीं इसका मतलब है हम तानाशाही के खिलाफ लड़ने जा रहे हैं। आपने देखा होगा कि मुंबई का पूरा माहौल इंडिया में हो गया है पूरे देश में इंडिया की सिर्फ तीन बैठकें हो गई हो रही है लेकिन ममता दीदी ने आज कहा है जो ममता दीदी का भी आगमन हो रहा है कि रसोई गैस दो रुपया सस्ता हो गया ये इंडिया की सिर्फ दो बैठकों का कमाल है लालू यादव जी कल निकले पटना से मुंबई के लिए तब लालू जी को पूछा गया पत्रकारों से लालू जी मुंबई में क्यों जा रहे हो तो लालू जी ने कहा मोदी जी के पर बैठने जा रहा हूं यह कोई व्यक्तिगत लड़ाई नहीं इसका मतलब है हम तानाशाही के खिलाफ लड़ने जा रहे हैं और एक मुद्दा बहुत महत्वपूर्ण है जैसे आदित्य जी आप बोल रहे थे आज फिर एक बार चाइना अंदर आक्रमण किया है अपने जमीन पर लडाख में अरुणाचल प्रदेश में लेकिन जैसे जैसे हमारा इंडिया आगे बढ़ेगा वैसे तो वैसे चाइना पीछे जाएगी। ये इंडिया की ताकत बनते जा रही है आज उद्धव जी शरद पवार साहब आपसे बातचीत तो जरूर करेंगे लेकिन मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि हम कल और परसों थर्टी फर्स्ट ऑगस्ट एंड एक सितंबर के इंडिया मीट की पूरी तैयारी कर चुके हैं सभी प्रमुख नेता सभी प्रमुख दल जो पटना में थे जो बेंगलोर में थे वो तो मुंबई में आ रहे हैं लालू यादव जी का आगमन हो गया है डॉक्टर फरूक अब्दुल्ला जी का आगमन हो गया है ममता बैनर्जी का आगमन हो गया है कल मल्लिकार्जुन खड़गे साहब सोनिया जी राहुल जी सब प्रमुख नेता कल आ जाएंगे अखिलेश जी आएंगे नीतीश कुमार जी अरविंद केजरीवाल जी हेमंत सोरेन जी ये सभी छह राज्यों के मुख्यमंत्री यहाँ स्टालिन साहब छह राज्यों के मुख्यमंत्री और सभी नेता गणाएंगे आपके मन में जो भी प्रश्न है जो भी शंकाएं है उस बारे में आप सवाल पूछ सकते हैं लेकिन मैं आपको एक विनंती करूंगा कि ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ज्यादा लंबा मत कीजिए जो काम की बात है वो करिए और अब मैं नाना पटोले जी को अपनी बात रखने के लिए आमंत्रित करता हूँ